बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर एहसन है और आज हम पढ़ेंगे क्लास एव्स के बारे में। सो क्लास एव्स जिन्हें हम बर्ड्स भी कहते हैं। क्लास एव्स के अंदर बेसिकली तमाम बर्ड्स आ जाते हैं। द बर्ड्स evolved फ्रॉम द रेप्टाइल्स ड्यूरिंग मीसोजोइक एरा। बेसिकली मीसोजोइक एरा इस पीरियड के अंदर बेसिकली क्या हुआ था कि रेप्टाइल से बर्ड्स जो है ना वो इवॉल्व हुए थे। ओके, सो द एमनियोटिक एग, अब बेसिकली जो एम्ब्रियो होता है ना बर्ड्स का, उन एम्ब्रियो के बाहर भी बेसिकली एक एमनियोटिक मेम्ब्रेन होती है जो कि इस एम्ब्रियो को कवर करती है, ठीक है, और इस एम्ब्रियो को नरिशमेंट प्रोवाइड करती है। एंड स्केल्स ऑन द लेग्स आर जस्ट टू ऑफ द रेप्टिलियन फीचर्स वी सी इन बर्ड्स। बेसिकली रेप्टाइल्स के पास जो एम्ब्रियो होता है उस एम्ब्रियो के सराउंडिंग एमनियोटिक मेम्ब्रेन होती है जो कि इस एम्ब्रियो को कवर करती है। सिमिलरली जो रेप्टाइल्स होते हैं उनकी जो लेग होती है उस लेग के ऊपर काफी सारे स्केल्स होते हैं और ये स्केल्स क्या करते हैं, लेग्स को प्रोटेक्ट करते हैं, ठीक है। सिमिलरली बर्ड्स के पास भी जो लेग होती है बर्ड्स की वो भी बेसिकली स्केल से भरी हुई होती है। सिमिलरली जो एम्ब्रियो होता है बर्ड्स का उसके सराउंडिंग भी एमनियोटिक मेम्ब्रेन होती है। ओके, so a bird can be defined as feather covered bipedal flying vertebrates possessing wings। अब बेसिकली यहाँ पे बर्ड की डेफिनेशन दी गई है। बर्ड्स जो है ना उनकी जो बॉडी होती है वो पूरी की पूरी कवर होती है बाय द हेल्प ऑफ फीदर्स, ठीक है ना। फीदर्स बेसिकली बर्ड की बॉडी को कवर करते हैं। एंड बर्ड्स आर बायपेडल, बाय यानी कि टू, सो बेसिकली इनके पास दो पैर होते हैं जिनके थ्रू ये चलते हैं, ठीक है। एंड दीज आर द फ्लाइंग वर्टिब्रेट्स, ठीक है ना। बेसिकली इनके पास विंग्स होते हैं, पंख होते हैं, जिसकी वजह से ये क्या कर सकते हैं, उड़ सकते हैं। ओके, so the feathers which covers the body all over constitute a unique and basic identifying character of the birds। अब बेसिकली बर्ड्स को हम बाकी एनिमल से डिफरेंशिएट ऐसे करते हैं कि जो बर्ड्स होते हैं ना उनकी तमाम बॉडी जो है वो कवर होती है फीदर से। ओके, so the birds regulate their body temperature by physiological and behavioral mechanism। अब बेसिकली बर्ड का जो बॉडी टेम्परेचर होता है ना डेट इज अराउंड 38 डिग्री सेल्सियस टू 42 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। ये बेसिकली नॉर्मल टेम्परेचर होता है बर्ड्स के अंदर। हमारे अंदर 37 डिग्री सेल्सियस होता है लेकिन बर्ड्स की बॉडी के अंदर ज्यादा टेम्परेचर पाया जाता है, ठीक है। अब बर्ड्स जो है ना इन्हीं टेम्परेचर को रेगुलेट करते हैं बाय द हेल्प ऑफ फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म। फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म बेसिकली हम कहते हैं कि बर्ड्स की बॉडी के अंदर जो नॉर्मल एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक एक्टिविटीज परफॉर्म होती हैं जिसके थ्रू ये जो बॉडी टेम्परेचर है ना वो मेंटेन होता है, ठीक है। सिमिलरली बर्ड्स जो है ना वो बेसिकली बिहेवियरल मैकेनिज्म के थ्रू भी अपना बॉडी टेम्परेचर मेंटेन रखती हैं, ठीक है। बिहेवियरल मैकेनिज्म यानी कि वो जब उड़ती हैं, जब वो फ्लाई करती हैं तो काफी सारी हीट एनर्जी जो है ना वो बेसिकली रिलीज होती है जो कि उनके बॉडी टेम्परेचर को क्या करती है, मेंटेन रखती है। ओके, सो मेंटेनिंग अ टेम्परेचर दैट इज यूजुअली हायर देन दैट ऑफ द सराउंडिंग्स। अब बेसिकली बाहर का जो सराउंडिंग का जो टेम्परेचर होता है ना वो बर्ड की बॉडी के टेम्परेचर से कम होता है, ठीक है। वो बेसिकली अब वो इन्वायरमेंट पे डिपेंड करता है लेकिन नॉर्मली जो एवरेज इन्वायरमेंट होता है ना, एवरेज जो सराउंडिंग होती है उस सराउंडिंग का जो टेम्परेचर होता है ना वो बेसिकली बर्ड की बॉडी का जो टेम्परेचर है ना उससे कम होता है, ठीक है। सो दीज एनिमल्स हैव अ हाई मेटाबॉलिक रेट दैट इंक्रीजेस देयर डिमांड फॉर एनर्जी एंड रिक्वायर ऑक्सीजन फॉर टिश्यूज। अब बेसिकली इन बर्ड्स के अंदर जो मेटाबॉलिक रेट होता है ना वो बहुत ही ज्यादा हाई होता है। मेटाबॉलिक रेट यानी कि इनके अंदर जो नॉर्मल एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक एक्टिविटीज होती है ना वो हाई स्केल पे होती हैं, हाई रेट पे होती हैं, हाई स्पीड पे होती हैं, ठीक है। अब चूंकि कैटाबॉलिक एक्टिविटीज और एनाबॉलिक एक्टिविटीज के लिए हमें एनर्जी भी चाहिए होती है, ठीक है। सो इनको ज्यादा एनर्जी की डिमांड होती है, ठीक है। सिमिलरली कैटाबॉलिक एक्टिविटीज के लिए बेसिकली ऑक्सीजन भी चाहिए होता है फॉर द पर्पज ऑफ कैटाबॉलिज्म, ठीक है। अब चूंकि कैटाबॉलिक एक्टिविटीज इनके अंदर ज्यादा है सो ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए होता है फॉर द नॉर्मल हाई मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, ठीक है। अब एम्फीबियंस के अंदर और रेप्टाइल्स के अंदर तो 3 चैम्बर्ड हार्ट था लेकिन बर्ड्स के अंदर हम ह्यूमन बीइंग की तरह 4 चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है। कीपिंग ऑक्सीजनेटेड ब्लड सेपरेटेड फ्रॉम द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब बेसिकली इसको मैं यहाँ पे समझाऊं, सो सपोज दिस इज द हार्ट, ठीक है ना, ये बेसिकली हार्ट है एंड दीज आर द टू एट्रियास, ठीक है ना। ये जो ऊपर वाले दो हैं दीज आर द एट्रियास और ये जो नीचे जो दो वाले हैं ना दीज आर द वेंट्रिकल्स। अब बेसिकली डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है ना वो राइट एट्रियम के पास आता है, ठीक है, फिर वो चला जाता है राइट वेंट्रिकल के अंदर। सिमिलरली ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल के थ्रू आता है हार्ट के अंदर और फिर ये चला जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर। अब बेसिकली क्या हो रहा है कि डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है, और ऑक्सीजनेटेड ब्लड ये क्या है, ये दोनों आपस में सेपरेटेड हैं, ठीक है, बाय द हेल्प ऑफ दिस इंटर एट्रियल सेप्टा एंड इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टा, ठीक है। ये है बेसिकली इंटर
एट्रियल सेप्टा, सेप्टा यानी कि ऐसा समझ ले स्लिट की तरह एक स्ट्रक्चर जो कि दो चीजों को आपस में सेपरेट करता है, एंड दिस इज द इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टा। ये क्या करता है कि ये बेसिकली दोनों वेंट्रिकल्स को आपस में सेपरेट करता है। ठीक है, सो बेसिकली बर्ड्स के अंदर हम ह्यूमन बीइंग की तरह जो ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ना, वो आपस में मिक्स नहीं होते। ठीक है, वो सेपरेट ही होते हैं। So the respiratory system of birds supplemented by the air sac that supply the oxygenated air to the lungs। अब बेसिकली बर्ड्स के अंदर क्या होता है कि इनके पास एक तो लंग होता है। ठीक है, ये मैं लंग बना रहा हूँ। ठीक है, सो दिस इज द लंग, और लंग के बाहर काफी सारे ऐसे गोल गोल स्ट्रक्चर्स होते हैं जिन्हें हम कहते हैं एयर सैक। ठीक है, ये जो मैं गोल गोल बना रहा हूँ, दीज आर द एयर सैक। ठीक है, सो ये क्या है, दीज आर द एयर सैक। अब बेसिकली क्या होता है कि जो ऑक्सीजन होती है ना, वो सबसे पहले इन एयर सैक के अंदर आती है, उसके बाद ये चली जाती है लंग्स के अंदर। ठीक है, सो दे हैविंग द प्रॉपर एयर सैक which supply the oxygen ultimately to the lungs। okay, so the forelimbs are developed into wings। अब बेसिकली इनके जो हाथ हैं, ठीक है ना, इनके जो फोरलिम्स है, फोरलिम्स यानी कि बाहें। ठीक है, सो बेसिकली इनकी जो बाहें हैं ना, वो विंग्स में कन्वर्ट हो गई हैं, विंग्स में मॉडिफाई हो गई हैं। दे हैव हॉलो वेरी लाइट बोन्स लेस्ड विथ एयर कैविटीज। अब बेसिकली इनका जो बोन होता है ना बर्ड्स का, वो बेसिकली हॉलो होता है। ठीक है, हॉलो यानी कि पाइप की तरह से। सपोज ये मैं एक बोन बना रहा हूँ। ठीक है, सो ये बेसिकली मैंने एक बोन बना दिया। ठीक है, अब इस बोन के अंदर क्या है, काफी सारी एयर है। ठीक है, और यहाँ पे काफी सारी क्या है, स्पेस है। लेकिन हमारे बोन के अंदर ऐसा नहीं होता। ठीक है, हमारा बोन जो है ना, वो भरा हुआ होता है बोन मेरो से। लेकिन इनके अंदर क्या होता है कि इनका जो बोन है ना, वो बेसिकली हॉलो होता है। हॉलो यानी कि बिल्कुल ट्यूब की तरह, जो अंदर से खाली होता है, और इस खाली जगह पे काफी सारी एयर जो है ना, वो भरी हुई होती है। ठीक है, इससे बेसिकली क्या होता है कि बर्ड का जो वेट है ना, वो कम होता है। ठीक है, एंड दे हैविंग द हॉर्नी बीक। ठीक है, इनके पास हॉर्नी बीक होती है, चूंच होती है। हैज रिप्लेस्ड जॉज। अब बेसिकली बर्ड्स के पास कोई जबड़े नहीं होते। ठीक है ना, बर्ड के पास बीक होती है, जबड़े नहीं होते। ओके, तो द फर्टिलाइजेशन इज इंटरनल। अब इनके अंदर भी इंटरनल फर्टिलाइजेशन होती है, यानी कि जो मेल बर्ड है वो अपने स्पर्म्स छोड़ता है इनसाइड द बॉडी ऑफ फीमेल बर्ड। An egg are large, amniotic and covered over by a hard calcareous shell। अब बेसिकली इनका जो एग, जो एम्ब्रियो होता है, ठीक है, सो बेसिकली हमें पता है कि बर्ड जो है ना, वो अंडे देती हैं। ठीक है, अब इस अंडे के अंदर क्या है, एम्ब्रियो है, और इस एम्ब्रियो के सराउंडिंग एमनियोटिक मेम्ब्रेन है। ठीक है, ये जो मैंने बनाया है ना, दिस इज द एमनियोटिक मेम्ब्रेन। अभी एमनियोटिक मेम्ब्रेन क्या करती है, इस एम्ब्रियो को नरिशमेंट प्रोवाइड करती है। ठीक है, और ये जो मैंने बाहर से बनाया है ना, दिस इज द शेल। ठीक है, जो व्हाइट से देखते हो ना, दिस इज द शेल। और ये शेल क्या है, दिस इज द कैल्केरियस शेल, यानी कि ये जो शेल है ना, ये बेसिकली कैल्शियम से बना हुआ है। ठीक है, कैल्केरियस यानी कि कैल्शियम। अब जो बर्ड्स है ना, हम बेसिकली उनको दो ग्रुप्स के अंदर डिवाइड करते हैं। नंबर वन इज द रेटिटाई एंड नंबर सेकंड इज द कैरिनिटाई। ठीक है, रेटिटाई को हम रनिंग बर्ड्स भी कहते हैं। ये वो बर्ड्स है जो कि उड़ नहीं पाते, ये बस सिर्फ रनिंग करते रहते हैं। ठीक है, एंड सेकंड वन इज द कैरिनिटाई, दीज आर द फ्लाइंग बर्ड्स। ठीक है, अब इन्हें फ्लाइंग क्यों बोला, बिकॉज इनके पास प्रॉपर विंग्स होते हैं। ओके, so first talk about the subclass Rattidae, that is sternum raft like। अब जो स्टर्नम होता है ना, स्टर्नम को बेसिकली हम चेस्ट बोन भी कहते हैं। ठीक है, सो जो हमारी चेस्ट होती है उसके अंदर जो मेजर बोन होता है ना, उसे बेसिकली हम कहते हैं स्टर्नम। अब जो स्टर्नम है ना इन रेटिडाई का, वो होता है राफ्ट लाइक, यानी कि बिल्कुल फ्लैट। ठीक है ना, राफ्ट यानी कि बिल्कुल फ्लैट होता है। ओके, सो दीज बर्ड्स कैन नॉट फ्लाई बिकॉज दे हैव कंपैरेटिवली हैवी वेट एंड देयर विंग्स आर आइदर वेस्टिजियल और रूडिमेंट्री। अब बेसिकली ये जो बर्ड्स है ना, हेरेडिटाई के अंदर जितने भी बर्ड्स आ जाते हैं, उनका जो वजन है डेट इज वेरी हाई। ठीक है ना, वो हैवी वेट होते हैं, और इनके जो विंग्स है ना, वो बेसिकली क्या होते हैं, रूडिमेंट्री होते हैं। ठीक है, यानी कि वो इतने डेवलप्ड और इतने मॉडिफाई नहीं है। ठीक है, सो दे हैव अ फ्लैट स्टर्नम विदाउट कील एंड अकॉर्डिंगली देयर फ्लाइट मसल्स आर पुअरली डेवलप्ड। अब बेसिकली इनका जो स्टर्नम, इनका जो चेस्ट बोन होता है ना, वो बेसिकली राफ्ट लाइक होते हैं, यानी कि बिल्कुल ऐसे फ्लैट। ठीक है ना, ऐसे जो मैं बना रहा हूँ, जस्ट लाइक फ्लैट। ठीक है, और इनके पास कोई कील नहीं होती। ठीक है, कील बेसिकली क्या है, ये स्टर्नम का ही एक्सटेंशन है। ठीक है, अब इसको मैं ब्लैक से बनाता हूँ। ठीक है, अब जो मैंने यहाँ पे ब्लैक से बनाया है ना, सो दिस इज द कील। ठीक है, ये क्या है, दिस इज द कील। और ये कील क्या है, कील बेसिकली स्टर्नम का ही पार्ट है। ठीक है, स्टर्नम की ही बेसिकली एक्सटेंशन है। ओके, सो रेडिटाई के अंदर कोई भी कील नहीं पाई जाती। ठीक है, और इनके जो फ्लाइट मसल्स, जो पेक्टोरल मसल्स होते हैं ना, वो भी पुअरली डेवलप्ड होते हैं। ठीक है, एंड द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेडिटाई इज आल्सो रेस्ट्रिक्टेड। अब बेसिकली जो रेडिटाई के अंदर जो मेंबर्स आ जाते हैं ना, वो तमाम कम क्वांटिटी के अंदर पाए जाते हैं इस पृथ्वी के अंदर, इस जमीन के अंदर, और पाकिस्तान में तो कोई भी नहीं पाया जाता। ठीक है, अब जो कॉमन फ्लाइटलेस बर्ड्स है ना, दीज आर द ऑस्ट्रिच, ईमू, कैसोवेरी, कीवी एंड पेंगुइन। ठीक है, सो दीज ऑल आर द रेडिटाइज।
देन वी हैव द सब क्लास कैरिनिटाई। अब इनका जो स्टर्नम होता है ना, कैरिनिटाई के अंदर जितने भी बर्ड्स आ जाते हैं उनका जो स्टर्नम होता है, उनका जो चेस्ट बोन होता है, उस स्टर्नम के पास बेसिकली कील मौजूद होती है, ठीक है। सो दे आर यूजुअली स्मॉल लाइट वेटेड बर्ड्स हुज विंग्स आर हाईली डेवलप्ड एंड फीदर्स ऑफ देयर विंग्स हैव एन इंटरलॉकिंग मैकेनिज्म। अब बेसिकली जो कैरिनिटाई के अंदर जितने भी मेंबर्स आ जाते हैं दीज आर वेरी स्मॉल, ठीक है। जो अपने स्पैरो को, पिजन्स को, क्राउ को देखा होगा, इनका जो वजन होता है वो बेसिकली कम होता है और ये काफी छोटे होते हैं हाइट में, ठीक है। सो दीज आर द स्मॉल लाइट वेटेड बर्ड्स एंड देयर विंग्स आर हाईली डेवलप्ड, ठीक है ना। इनके जो विंग्स होते हैं वो हाईली डेवलप्ड होते हैं एंड आर यूज फॉर द पर्पज ऑफ फ्लाइंग। और इन अब जो कैरेंटाई के अंदर जितने भी मेंबर्स आ जाते हैं ना, उनके पास इंटरलॉकिंग मैकेनिज्म होता है। अब ये इंटरलॉकिंग मैकेनिज्म क्या है? सो सपोज दिस इज अ फीदर, ठीक है ना। ये बेसिकली एक फीदर है बर्ड का, और ये जो आप बीच में डंडी देख रहे हो ना, जो पूरी वाली जिसको मैं रेड से मार्क कर रहा हूँ, इस डंडी को हम कहते हैं रैकिस, ठीक है। रैकिस भी कहते हैं या हम इन्हें शाफ्ट भी कहते हैं। अब यहाँ पे इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाया हुआ है, ठीक है। सो दिस इज द रैकिस, और यहाँ पे काफी सारी एक्सटेंशन से छोटी छोटी रैकिस निकली हुई हैं जिन्हें हम कहते हैं बाब, ठीक है। जिन्हें बेसिकली हम कहते हैं बाब। ये जो आप काफी सारे देख रहे हो ना रेड से, इन्हें बेसिकली हम बाब कहते हैं। अब इस वाले पोर्शन को बड़ा करके दिखाया हुआ है, ये जो आप देख रहे हो ना रेड से, दिस इज द बार। अब इस बाब से काफी सारी एक्सटेंशंस, काफी सारी ब्रांचेस निकल रही हैं, और इन ब्रांचेस को हम कहते हैं बारब्यूल, ठीक है। इन ब्रांचेस को बेसिकली हम कहते हैं बारब्यूल। अब ये भी बारब्यूल्स निकली हुई हैं, ये भी बारब्यूल्स निकली हुई हैं, ठीक है। अब ये बारब्यूल्स क्या कर रही हैं? आपस में कनेक्ट हो रही हैं, ठीक है। और इसी कनेक्शन की वजह से क्या हो रहा है कि बर्ड जो है ना वो इजीली फ्लाई कर पाते हैं, ठीक है। सो इसे बेसिकली हम इंटरलॉकिंग मैकेनिज्म कहते हैं, ओके। देयर स्टर्नम इज प्रोवाइडेड विद अ क्रेस्ट लाइक कील टू अकोमोडेट द हाईली डेवलप्ड पेक्टोरल फ्लाइट मसल्स। अब बेसिकली इनका जो स्टर्नम होता है ना, उनके पास एक एक्सटेंशन होती है जिसे हम कहते हैं कील, ठीक है। कील बेसिकली क्या है? ये एक एक्सटेंशन है ऑफ द स्टर्नम, ठीक है। और ये कील बेसिकली करता क्या है कि जो पेक्टोरल मसल, जो कि चेस्ट मसल्स होते हैं ना बर्ड्स के, उनको सपोर्ट प्रोवाइड करता है, ओके। अभी हम इसकी पिक्चर भी देखते हैं। एंड दीज फ्लाइंग बर्ड्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड ऑल अराउंड द वर्ल्ड। अब ये कैरेंटाई के अंदर जितने भी मेंबर्स आ जाते हैं ना, वो पूरी दुनिया के अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। सो दीज आर पिजन्स, ठीक है ना। पिजन्स आ जाते हैं कैरेनिटाई के अंदर, क्रॉज आ जाते हैं, आउल आ जाता है, पैरट आ जाता है, पीकॉक आ जाता है, एंड द चेकर, ठीक है। ओके, सो लुक एट दिस डायग्राम। ये जो आप पूरा स्ट्रक्चर देख रहे हो ना, दिस इज द स्टर्नम, ठीक है। और ये वाला जो आप पार्ट देख रहे हो ना, दिस इज द कील ऑफ स्टर्नम, ओके। एंड दीज आर द पेक्टोरल मसल्स, ठीक है ना। ये बेसिकली क्या है? पेक्टोरल मसल, ये जो आप रेड से देख रहे हो ना, दिस इज द पेक्टोरल मसल्स। दीज आर द चेस्ट मसल्स ऑफ द बर्ड्स, जो कि क्या करते हैं? फ्लाइंग में हेल्प करते हैं, ओके।